अस्सलामुअलैकुम जी। दरियाए रावी का विज़िट है आज जी। देखते हैं जी क्या सूरत हाल है, क्या नहीं है दरियाए रावी की। कोशिश किया करें, वीडियो लाजमी लाइक किया करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें। ठीक है, ऐसी वीडियो आपको मुश्ताक साहब भी आए हैं। तो ये है जी दरियाए रावी। दरियाए रावी में पानी तकरीबन काफ़ी चल रहा है इस वक्त। ठीक है, छल्ले चेक करें पानी की, क्या बात है। शिकारी भी आपको चेक करवाते हैं सामने। ये देखें जी कितना शिकारी भाई बैठे हुए हैं यहाँ पे। बड़ा बेस्ट पॉइंट है। हवा बहुत तेज़ चल रही है। पानी थोड़ा सा आगे से क्लियर हुआ है, तकरीबन पानी का मैलापन ख़त्म हुआ है थोड़ा सा। ठीक है, तो यहाँ पे 13 किलो की मली लगी थी और सॉल भी 4-4, 5-5 किलो को लग रहे हैं। काफ़ी शिकारी भाई बैठे हुए हैं। जूम करके दिखा रहे हैं आपको कैमरे में। ये देखें बेस्ट पॉइंट, मोटरवे M2 पड़ली साइड। ठीक है, उधर से आएंगे आप इधर पहुंच सकते हैं ये वाले पॉइंट से। ठीक है, और इधर से आने के लिए आप डबल सड़कों का रोड इस्तेमाल कर सकते हैं। डबल सड़कें मेन नीचा नाला आता है, बिल्कुल नाले के साथ साथ ये सामने टी आ जाएगी। इसके ऊपर से देखेंगे सामने ये पॉइंट, बड़ा बेस्ट पॉइंट। बारिश होने लग पड़ी है बहुत तेज़ इस वक्त, मौसम बहुत ज़बरदस्त है जी। तो ये सूरत हाल है। पानी जो भारत से आ रहा है वो तकरीबन 5600 क्यूसेक पानी है। इजाफा हो गया भारत से जो पानी आ रहा है दरियाए रावी में। इस वक्त यहाँ पे पानी जो चल रहा है वो है 10,000 क्यूसेक पानी। जो भारत अपना हेड बल्लो पे पानी नीचे डोन वाली साइड पे जा रहा है वो 8,000 क्यूसेक पानी है। यानी कि हेड बल्लो उन्होंने 8,000 क्यूसेक खोला, उसकी वजह से पानी यहाँ पे कम हो गया है। लाहौर शदरे पे कम हो चुका है, साथ साथ पानी वो आगे निकालता जा रहा है डोन पे। मज़ीद कल पानी पहुंचेगा यहाँ पे। ठीक है, वो है पानी 5,600 क्यूसेक। मज़ीद इजाफा हो रहा है पानी में, वहाँ मज़ीद इजाफा हो रहा है पानी में, देखने में आ रहा है जी। तो ये सूरत हाल है फ़िलहाल। शिकार के पॉइंट यही है, सामने शिकारी बैठे हुए हैं। उसके बाद मलंगों वाला डेरा, वहाँ पे कोई दाने शाने लगे थे, पंगियों का डेरा जो वो पदरू से आगे है तकरीबन। काफ़ी भाई पूछते थे, पदरू से आगे ही है रास्ता वो। ठीक है, तो ये सूरत हाल है फ़िलहाल। पानी की ये पोजीशन है, ये कलर है पानी का। तो ये सूरत हाल है। ताज कंपनी में कोई इस वक्त पॉइंट इतना ख़ास नहीं बना। ठीक है, वहाँ पे वो कूड़े वाले आ गए हैं, वहाँ पे बहुत ही गंदी बदबू आती है जी। अब पॉइंट जो ताज कंपनी में बनने थे वो वहाँ पे नहीं बने। अब यहाँ पे है शिकारी भाई सारे यहाँ पे बैठे हुए हैं। बहुत ज़्यादा मछली पहले भी यहाँ से निकली है, ठेकेदारों ने निकाली है। अब भी यही पॉइंट बना, ये वाला सामने वाला पॉइंट। ठीक है, तो पल पल की रिपोर्ट आपको मिलती जाएगी, कहाँ पे शिकार हो रहा है, कहाँ पे नहीं हो रहा। कुछ भाई इतराज़ करते हैं जी वीडियो ना बनाया करो, हमें जगह नहीं मिलती शिकार के लिए। तो ये खुद ही बताओ यार सारे शिकारी भाई, ये सबका फ़ायदा होता है कि नुकसान होता है, ये बताएं ज़रा। ठीक है, तो सबका इसमें फ़ायदा होता है यार। ज़ाहिर बात है लोगों ने इतने दूर से आना होता है। ठीक है, तो मछली वगैरह का शिकार करने के लिए, जहाँ पे ना मछली वगैरह लगती हो तो फिर तो ठीक है होता है ना सिस्टम। तो लिहाजा बात करने का मकसद है, ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि सब भाइयों का फ़ायदा हो जाता है शिकार के वाले से। ठीक है, यहाँ पे शिकार हो रहा है नहीं हो रहा है, या किसी का फ़ायदा नहीं होता तो बताए ना, सबका फ़ायदा होता है इस पर। बारिश बहुत तेज़ होने लग पड़ी है अब। ठीक है, आपको दिखा रहे हैं। तो लिहाजा ये कोशिश किया करें यार सब शिकारी भाई, तराज़ ना किया करें। ठीक है, देखो किस्मत सबकी अपनी अपनी है। ठीक है, बाज़ का कोई नारी शिकारी भी होते हैं जिनको पता ही नहीं होता दाना कैसे निकालना, उनको भी लग जाता 8-8, 10-10 किलो का दाना। ये होती है किस्मत की खेल। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। आया कि एक शिकारी ने कोई 10 दिन लगातार नहीं बैठना, 1-2 दिन ही बैठेंगे बस। ठीक है, तो अब चलते हैं ऊपर ढाबे पे, चाय वगैरह पीते हैं। बारिश हो रही है बहुत तेज़ अब। ठीक है, तब हम जाने लगे हैं ऊपर जाकर चाय शाय पीते हैं। ठीक है, तो बारिश मौसम बड़ा ज़बरदस्त बन गया आज भाई। तो कोशिश किया करें यार सब भाई, वीडियो जो सी ना